हाँ नमस्ते दोस्तों, हमारी आपसे निवेदन है कि जो पेड़ लगा है इस पेड़ को तो आप देखते हैं, चीनते हैं कितना बड़ा झाड़ है, लेकिन चीनते देखते तो एक हैं, लेकिन समझ में नहीं आता। हम बताते हैं उसको, काहे कि न्यूज़ में आता है क्या होता है, क्या करना है, हम बताते हैं। इसकी जो फल है ये बहेरा कहता है, ये बहेरा कहला जाता है। बहेरा का क्या चाहना है हमको, इसका बकला, इसका बकला का क्या यूज करना है। हर्रा, ये अब आप देख रहे हैं दोस्तों, ये बहेरा है। इसका बकला हमको ले जा के और घर में सुखाना है। ये गुठली की कोई ज़रूरत नहीं, छिकला का जो है तो हमको सुखाना है। हर्रा का ऐसे ही छिकला सुखाना है। आंवला का ऐसे ही गुठलू फेंक देना, उसका सुखाना है। तीनों को सुखा के काड़ी मूसल से कूट के उसका चूरन बनाना है। चूरन बना के उसको छान के रख लेना है। उसमें क्या क्या डालना है, सेंधो नमक, काली सेंधो नमक, काली मिर्च और थोड़ा 2-4 लौंग, इसका यूज करके पीस के छान के रख लेना है। अपन का श्वास मस्ती है, श्वास के लिए ये दवाई बहुत अच्छी है। क्या करना है, सुबेरा मुखारी मंजन करके, और मुखारी मंजन करके दोस्तों, और फिर उसके गदगिया में अपनी धर के और खा लेना है। खा के फिर इसको पानी पी लेना है, जितना पी बे तुमको 1 गड़ई आधा गड़ई पानी पी लो। दोस्तों हमारी आपसे निवेदन है कि इसको देखो, हम इसकी गुठलू फोड़ते हैं, आप देख लीजिए बीजा, आप न चिन्हत हो उसको देख लो। ये है दोस्तों, ये है बीजा। इस बीजा का हम खा रहे हैं, इसमें बहुत स्वादिष्ट होता है, इसमें कोई जहर नहीं है, स्वादिष्ट वाला बीजा है। आप न फिक्रे रहें दोस्तों, इसमें कोई नुकसानी नहीं है, हानि नहीं है। इसमें क्या है, अपने का मर्ज हटाना है, अपने शीत मचता है उसको खा लो, कोई नुकसानी नहीं है। उसके यूज करो। हर्रा, बहेरा, आंवला, सेंधो नमक, काली मिर्च 2-4 लौंग, 4-5 पीस के खट्टे मिला के उसका रख ले एक सिसिया में। सिसिया में रख के मुखारी मंजन करके सुबह के सवेरे मंजन करके यूँ खा लेना जाता है। हाँ दोस्तों, हमारी आपसे नमस्ते। आप हमको बताइए, अच्छा बुरा जो है हम आपका सुना दिए हैं। पौधा चीन लो, पेड़ चीन लो कि कौन सा पेड़ है, ये फरा है या नहीं फरा। लेकिन आजकल पत्ते झड़ जाते हैं, कुछ पत्ते उनमें से झड़ जाते हैं, फर अभी लगा है। उससे जो है हमारी आपसे निवेदन है कि आप ध्यान दें, गौर करें, गौर से देखें, किसी की बातों में न पड़े, अपनी गौर से अपने दिमाग से देखें, अपने दिमाग से उसको लड़ाएं दिमाग कि सत्य है ये गलत है। इसका यूज करें, यूज करके फिर हम कहें आप बता सकते हैं, क्योंकि भोला चौधरी बोल रहा है। आपसे हमारी निवेदन है कि नमस्ते सब जन से।